वालेकुम गाइस, तुम लोग देख सकते हो सरदार अब्दुल्ला भाई फिर न्यू व्लॉग लेके आ गए। और क्या हाल है आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे और मैं भी खैरियत से हूँ। तो तुम लोग देख सकते हो मैच का इंतज़ार कर रहे हैं। पाकिस्तान और इंडिया का मैच था आज, तो उसका इंतज़ार कर रहे हैं सब लोग। अभी 1:34 तो हो गए, तो 2 बजे शायद टॉस होना है। तो जल्दी जल्दी मैच स्टार्ट होगा, उसका इंतज़ार कर रहे हैं। इतनी फिक्र तो हमें और किसी काम की नहीं होती जैसी मैच की है। अभी फिर मैच का ही इंतज़ार है, तो देखते हैं किस टाइम शुरू होता है। मेरे ख्याल से टॉस होने लगे, तो देखते हैं। तो टॉस मैच मेरे ख्याल से 2:30 बजे स्टार्ट होगा। तो देखो गाइस, देखते हैं कौन जीता है। उम्मीद तो पाकिस्तान से ही है, इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा। मैच शुरू हो चुका है, तुम लोग देख सकते हो। तो पहला ओवर शाहीन शाह अफरीदी, तराने बज चुके हैं, दोनों तराने और लग चुके हैं। मैच स्टार्ट हो चुका है, तो देखते हैं कौन जीतता है मैच आज का। तो आप भी देखो। And good running as well. Not easy conditions. It's hot. It's humid. Rugby's okay. What the guys are well set for India. No trouble whatsoever. फिर वही मसला हुआ है कि बारिश लग गई है। वैसे ही ब्लूज यार, कसम से मैच का सारा मज़ा ख़राब कर दिया बारिश यार। ये अभी पुरानी हाईलाइट्स बता रहे हैं, तुम लोग देख सकते हो यार। बाकी यार देखा जाए तो नसीम शाह के जो ओवर थे, वो नसीम शाह ने बेस्ट बॉलिंग की है, सबसे बेस्ट बॉलिंग वही नसीम शाह की थी। तकरीबन अच्छा ओवर नसीम शाह का गया है, शाहीन को पड़े हैं। बाकी रोहित शर्मा और गिल जो है वो स्कोर बना गए, अच्छे स्कोर बना गए रोहित शर्मा और गिल। चलो अब प्रेशर पड़ गया, 2 आउट हो गए हैं, प्रेशर आ गया। गिल भी गया, रोहित शर्मा भी गया, लेकिन अभी कोहली बाकी है। कोहली बाकी है। उम्मीद ही पहले तो उम्मीद ये लगाओ कि बारिश ख़त्म हो जाए। बारिश ख़त्म हो तो फिर मैच का देखते हैं। मैच का सीन तो हो गया ख़राब, बारिश बहुत तेज़ शुरू हो गई थी, तो वो अब मैच कल ही होगा। तो गाइस अल्लाह हाफ़िज़। यहाँ पे हम अपने व्लॉग को एंड करते हैं। तो तुम लोगों से कल